टीबी एक खतरनाक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो फेफड़ों को प्रभावित करता है। यह हवा के जरिए एक व्यक्ति से दूसरे में फैलता है। इसके लक्षण हैं लगातार खांसी, वजन कम होना, रात में पसीना आना और कमजोरी महसूस होना। जब संक्रमित व्यक्ति खांसता या छींकता है तो टीबी के कीटाणु हवा में फैल जाते हैं और दूसरे व्यक्ति को संक्रमित कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि टीबी का इलाज संभव है। डॉक्टर की दी हुई दवाइयां नियमित लेने से इसे पूरी तरह ठीक किया जा सकता है। लक्षण दिखें तो देर न करें। समय पर जांच और इलाज ही बचाव है।